हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास ये आहूजा DPA 570 का मिनी एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है। आज हम इसको देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसको कैसे रिपेयर किया जाता है। तो लाइन हमने इस पर ऑलरेडी दे दिया है और एक ऑक्स केबल के थ्रू से स्पीकर का वायर भी हमने कनेक्ट कर दिया है। तो अब इसको हम चेक करेंगे। आप देख सकते हैं, हम इस पर सिग्नल जब दे रहे हैं तो बहुत ही कम साउंड आ रहा है, जबकि हमारा वॉल्यूम फुल है। और इस पे आप नज़र ध्यान से देखोगे तो इसमें पता चलेगा कि ये कितना ही कम लाउडनेस उठा रहा है। इस कंडीशन में जब भी एम्पलीफायर आता है तो इसका आउटपुट ट्रांजिस्टर जो है वो ख़राब होने का शंका ज़्यादा है, या तो उस पर बेस बाइसिंग का वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो ऑडियो ट्रांजिस्टर को ही हम चेक करेंगे पहले। तो आइए पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो हम इसको खोल लेते हैं। ये हमने इसको खोल लिया है। ये एक ये खुल गया है अब। तो आइए हम इसमें देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। तो हम आपको दिखाना चाहते हैं कि ये इसका पावर सेक्शन है, जो AC को DC में कन्वर्ट करके और सप्लाई देता है। ये इसका ड्राइवर ट्रांजिस्टर है और ये माइक सेक्शन है। इस पे ये ट्रांजिस्टर लगा है, 2 ऑडियो ट्रांजिस्टर लगा है। इसका नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये 3055 का ट्रांजिस्टर है। इस पे 3055 का 2 ट्रांजिस्टर लगा है। तो इसको हम चेक करेंगे पहले, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। इस कंडीशन में तो ज़्यादातर मैं पहले इसको ऑफ कर देता हूँ। इस कंडीशन में ज़्यादा ऑडियो आउटपुट का जो ट्रांजिस्टर लगता है वही ख़राब होने का 90% चांस होता है। अगर हम इसको चेंज कर दें तो ये सही हो जाएगा। तो आइए देखते हैं इसको चेंज करके क्या ये सही होता है कि और भी कुछ प्रॉब्लम है। इसका हमने ट्रांजिस्टर को चेंज कर दिया है। आप देख सकते हैं ये ट्रांजिस्टर को हमने चेंज कर दिया है। 3055 नया डाल दिया है इस पर। इसका दोनों ट्रांजिस्टर को चेंज कर दिया है। ये है पुराना ट्रांजिस्टर जिसे हमने चेंज किया है और उस पर दूसरा कोई लगा दिया है। आप इसका सिर्फ ड्राइव वोल्ट देखेंगे। ये जो ड्राइव वोल्ट बनता है बेस पे बाइसिंग वोल्ट, वो 0.5 के लगभग होना चाहिए, 0.45 से 55 के बीच। तो आवाज़ भी सही आएगा और हीट भी कम होगा। उससे अगर ज़्यादा हो जाएगा तो ये हीट होकर ख़राब हो जाएगा। इसके लिए इसका ड्राइव वोल्ट जो है वो बहुत मैटर करता है ट्रांजिस्टर ख़राब होने पे। तो ड्राइव वोल्ट इसका चेक कर लेंगे। पहले इसको हम चालू करते हैं और इसको ऑडियो देख। ये अब आप देख सकते हैं। इसका ऑडियो वापस आ चुका है। जैसे मैंने बताया कि जब ये सिग्नल बिल्कुल कम आने लगे, आवाज़ भी हल्का हो जाए, तो या तो ऑडियो आउटपुट ट्रांजिस्टर पर जो ट्रांजिस्टर लगा है वो ख़राब होगा, या तो यहाँ से बेस बाइसिंग उसका नहीं बन के आएगा। बेस बाइसिंग नहीं बनेगा तो फिर ऑडियो ट्रांजिस्टर जो है वर्क नहीं कर पाएगा, ऑन नहीं होगा वो। तो या तो इस बोर्ड का या तो ऑडियो ट्रांजिस्टर का, दोनों का ही फॉल्ट होगा। इस पर जो ड्राइव वोल्ट बन के निकलता है, ये 1 वोल्ट लेके और फिर आउट करता है 1/2 वोल्ट। तो या तो इस पे प्रॉब्लम होगा या तो उस पर। अगर बेस बाइसिंग ज़्यादा हो गया तो यहाँ प्रीसेट लगा है, एक DC ऑफसेट के लिए और एक बेस बाइसिंग के लिए। आप इससे कम कर सकते हैं उससे। और DC ऑफसेट भी जो है, उसे DC ऑफसेट क्या होता है कि DC ऑफसेट अगर वोल्टेज हम चेक करेंगे स्पीकर लाइन पे, DC वोल्टेज DC में मल्टीमीटर को करके, तो उस पर अगर वोल्टेज आएगा तो वो प्रॉब्लम है, उस पर वोल्टेज नहीं आना चाहिए। तो उसके लिए
ये डीसी ऑफसेट के लिए एक लगाया जाता है प्रीसेट, ताकि ये डीसी आउट ना हो, क्योंकि स्पीकर आउट में तो एसी आउट होना चाहिए। तो डीसी ऑफसेट के लिए जीरो करने के बैलेंस करने के लिए एक प्रीसेट लगाया है, और एक बेस बाइसिंग के लिए। अगर बेस बाइसिंग ज़्यादा हो गया हो तो इसमें भी प्रॉब्लम आ जाता है। कभी कभी क्या होता है कि इसका प्रीसेट काम करना बंद कर देता है, जिसके कारण ओवर बेस बाइसिंग जाने लगता है, या तो ओवर कम हो जाता है। तो इसका भी किरदार होता है ये प्रीसेट जो लगा है। तो इस प्रीसेट को भी आप चेंज कर सकते हैं उस स्थिति में। और इस पर और ज़्यादा कुछ है नहीं, ये प्रीएम्प बोर्ड है। इससे तो प्रीएम्प पहले तो आपका यही कोई प्रॉब्लम करेगा, ये पावर सेक्शन में ज़्यादा प्रॉब्लम आता नहीं है। और ये 7805 इस कार्ड के लिए लगाया गया है, 5 वोल्ट के लिए। कभी कभी क्या होता है कि ये जो 5 वाट का 1 ओम का रेजिस्टेंस लगा है, E1 5 वाट में है, ये भी ख़राब हो जाता है, ओपन हो जाता है, जिसके कारण भी ऑडियो नहीं आएगा। तो आपका अगर ऑडियो प्रॉब्लम है तो आप इसे भी चेक कर ले पहले। और कभी कभी क्या होता है कि लाइन देने पे डीसी अगर नहीं आ रहा है तो पहले ये जो डीसी फ्यूज है इसे चेक कर लें। ये फ्यूज ही ज़्यादा जाता है, तो इसको पहले आप चेक कर लें, उसके बाद लाइन दोगे। ये फ्यूज पीछे वाला जो फ्यूज है अगर वो सही है और लाइन नहीं आ रहा है तो इसमें प्रॉब्लम आएगा। लाइन नहीं आ रहा है तो इस पर प्रॉब्लम आएगा। और ऑडियो नहीं आ रहा है तो या तो इस बोर्ड का, ऑडियो बोर्ड का, या तो फिर ऑडियो ट्रांजिस्टर का, इस दोनों में से कोई एक का प्रॉब्लम होगा। आप इसे आराम से चेक कर सकते हैं और रिपेयर कर सकते हैं घर बैठे। कभी कभी क्या होता है ना कि ये जो प्रिंट बना है कहीं से जल जाता है, तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम हो जाता है। तो आप अगर बनाना चाहते हो तो पहले आप प्रिंट को देखें कहीं डैमेज तो नहीं है। उसके बाद आप इस पे, इसके बेस पे जो ये पतला वायर लगा है उस पर वोल्टेज चेक करोगे जब, तो इस पर वोल्टेज बनना चाहिए 0.5 के लगभग, हाफ वोल्ट के लगभग बनना चाहिए। अगर वो बन रहा है तो इधर आपका सब कुछ सही है। अगर वो नहीं बन रहा है तो इधर का प्रॉब्लम है, तो आप इधर चेक करोगे। अगर नहीं बन रहा है तो उस स्थिति में आप ये दोनों चेंज कर दें। ये जो ट्रांजिस्टर लगा है आप ये दोनों चेंज कर दें, बेस बाइसिंग लगभग सही हो जाएगा आपका। ठीक है, मिलते हैं फिर कई दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए चलता हूँ।